गाइस, वेलकम बैक टू CMA जंक्शन। ये हमारी वीडियो सीरीज फॉर ऑपरेशंस मैनेजमेंट का 33rd लेक्चर है, जिसमें हम अपना चैप्टर प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल कंटिन्यू कर रहे हैं। प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल में हम अभी ट्रांसपोर्टेशन मॉडल पढ़ रहे हैं और ट्रांसपोर्टेशन मॉडल में हम वोकल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड प्लस यूवी मेथड को साथ में देख रहे हैं। ठीक है, इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने जो क्वेश्चन किया था उसी को हम आगे दूसरा अल्टरनेटिव में करेंगे। पिछले बार जब हमने किया था उसमें हमारा ऑप्टिमम आ गया था, मतलब इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमको ऑप्टिमम वैल्यू पहले ही मिल गई। ठीक है, तो हमको इसको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब इसी क्वेश्चन को हम एक और तरीके से देखेंगे जिसमें हमको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत पड़ेगी। वाला तरीका जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपका ज़रूरी नहीं कि जैसे हमने अभी किया उससे आपका आंसर ऑप्टिमम आ गया वैसे ही अगली बार भी आ जाए। ठीक है, तो क्वेश्चंस चेंज होने के कारण आपको आगे भी सॉल्व करना पड़ सकता है। ठीक है, तो आगे कैसे सॉल्व होगा वो हम अभी देखने वाले हैं। ठीक है, तो यही मेथड है, सेम मेथड सेम क्वेश्चन है जो हमने पिछली क्लास में लिया था। यहाँ पे आपको वैल्यूज दी हुई है, हमने एक नया कॉलम ऐड किया है क्योंकि डिमांड की वैल्यू कम आ रही थी एज कम्पेयर टू सप्लाई, और ट्रांसपोर्टेशन मॉडल सॉल्व करने के लिए हमको दोनों इक्वल चाहिए होता है। ठीक है, इसलिए हमने इसको नया लिया है। अब हम इसमें पेनाल्टीज लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, फर्स्ट केस में आपका मिनिमम है 0, नेक्स्ट मिनिमम है 54, तो 54 माइनस 0 करेंगे, वैल्यू आएगी 54। नेक्स्ट देखिए 54 माइनस 0 54। नेक्स्ट है हमारे पास मिनिमम है 0, नेक्स्ट मिनिमम है 52, तो 52 माइनस 0 इज 52। नेक्स्ट यहाँ पे 58 और 66 है, तो 66 माइनस 58 ये वैल्यू आएगी 8। नेक्स्ट 56 and 64, 64 minus 56 is 8. 54 and 52, 54 minus 52 is 2. 60 minus 58 is 2. 54 and 60, 60 minus 54 is 6. And last 0 minus 0 is equal to 0. ठीक है, तो अब यहाँ पे सबसे मैक्सिमम आपको देखना है, पेनाल्टी मैक्सिमम लेते हैं। हमने जो पिछले बार सॉल्व किया था उसमें हमने फर्स्ट वाला 54 लिया था, अब हम ले रहे हैं सेकंड वाला। हमको थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज करना पड़ेगा। आप वैसे अगर पेपर में सॉल्व कर रहे हैं तो आप अपने हिसाब से कोई भी चूज कर सकते हैं, मतलब मैंने जैसे फर्स्ट का प्रेफरेंस हर बार मैं हर क्वेश्चन में प्रेफर करती हूँ। ठीक है, तो वैसा भी आप ले सकते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन को हमको देखना है यूवी मेथड को आगे डिटेल में, इसलिए हम क्वेश्चन को थोड़ा लॉन्ग करने के लिए हम यहाँ से चूज कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने 54 लिया। 54 लेने के बाद आपको देखना पड़ता है इनमें से मिनिमम कौन सा, इस पर्टिकुलर रो में मिनिमम वैल्यू कौन सी है, ये 0 मिनिमम है, तो यहाँ पे आप एलोकेशन करेंगे। ये 100 यहाँ पे एलोकेट हो जाएगा, 100 और 500 है, 100 और 500 में मिनिमम 100 है, इसलिए इसको हमने यहाँ एलोकेट किया है। तो 100 माइनस 100 0 हो जाएगी वैल्यू, और 500 माइनस 100 करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी 400। एज यहाँ पे 0 हो गया इसलिए पर्टिकुलर कॉलम आपका डिलीट हो जाएगा। वापस से हम पेनाल्टीज निकालेंगे, तो पेनाल्टीज देखिए अब आएगी 54 और 56, तो 56 माइनस 54 इज 2। नेक्स्ट है 58 और 54, तो 58 माइनस 54 इज 4। नेक्स्ट है 52 और 60, तो 52 माइनस 60 इज इक्वल टू 8। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वैल्यू सेम रहेंगी, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं आने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे कोई चेंज हुआ ही नहीं है, बस ये वाला कॉलम डिलीट हो गया तो यहाँ पे डैश आ जाएगा। अब देखिए हमारे पास मैक्सिमम देखना है, तो 2 4 8 8 8 2 2 6, मैक्सिमम क्या है 8 है, और 8 हमारा 3 जगह है। ठीक है, तो हम कौन सा चूज करेंगे, हम ये वाला चूज करेंगे। ठीक है, मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर रही हूँ, सारी चीज़ें नहीं चेंज हो रही हैं। ठीक है, हम सिर्फ यूवी मेथड को आगे समझने के लिए कर रहे हैं, जरूरी नहीं है कि आप वही वाला सिलेक्ट कीजिए जो मैंने सिलेक्ट किया है, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आपका आंसर एट लास्ट सेम आएगा अगर आपने चीज़ों को सही तरीके से समझा है तो। ठीक है, 8 यहाँ पे हुआ। अब देखिए यहाँ पे आपको मिनिमम वैल्यू चूज करनी है, तो 52 यहाँ पे मिनिमम है। 52 जहाँ पे डिमांड 240 है और सप्लाई 600 है, तो 240 मैंने यहाँ एलोकेट किया, ये 240 यहाँ से कटा, यहाँ वैल्यू 0 आ गई, और 600 माइनस 240 करेंगे, यहाँ वैल्यू 360 आएगी। एज यहाँ पे 0 है इसलिए पर्टिकुलर कॉलम हमारा डिलीट हो जाएगा। अब वापस से देखिए यहाँ पे है 56 और 62, तो 62 माइनस 56 इज इक्वल टू, ये वैल्यू आपकी आएगी यहाँ पे 6। नेक्स्ट 58 माइनस 54 इज इक्वल टू 4, 60 माइनस 60 इज इक्वल टू 0। यहाँ पे कोई भी वैल्यू चेंज नहीं होगी, बस यहाँ पे डैश हो जाएगा, पर्टिकुलर कॉलम डिलीट हो गया इसलिए। अब देखिए अब मैक्सिमम क्या है, 8 मैक्सिमम और 8 दो जगह है, तो हम कौन सा चूज कर रहे हैं, हम ये वाला चूज कर रहे हैं। ठीक है, तो ये वाला चूज किया हमने। अब इसके बाद आपको इनमें से मिनिमम फाइंड आउट करना है, तो ये 56 मिनिमम है,
यहाँ पे 280 हमारी डिमांड है, 400 सप्लाई है, 280 हमने यहाँ एलोकेट किया, यहाँ से ये वैल्यू 0 हो गई, 400 माइनस 280 करेंगे, यहाँ पे वैल्यू आएगी 120, ठीक है। अब यहाँ वैल्यू 0 हो गई है, इसलिए ये पर्टिकुलर कॉलम आपका डिलीट हो जाएगा। अब वापस से पेनाल्टीज निकालेंगे, 62 और 68, 68 माइनस 62 इज इक्वल टू 6, 58 माइनस 54 4, 60 माइनस 60 0, यहाँ पे वैल्यू 8 आएगी, यहाँ डैश हो जाएगा क्योंकि ये वाला कॉलम भी हमारा डिलीट हो गया। अब आएगा यहाँ पे 58 और 60, तो यहाँ पे 2 ही आएगा, 6 आएगा और ये डैश हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सिर्फ 8 है जो कि यही मैक्सिमम है, इसलिए ये वाला हम सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे 58 डिलीट होगा क्योंकि ये मिनिमम है। यहाँ पे 200 और 400 मिनिमम कौन सा है, 200 मिनिमम है, इसलिए 200 यहाँ एलोकेट होगा, यहाँ 0 हो जाएगा, यहाँ 200 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ 0 हो गया, इसलिए ये पर्टिकुलर कॉलम डिलीट हो जाएगा। अब वापस से हम एलोकेशन करेंगे तो 68 माइनस 62 वापस 6 आएगा, 58 माइनस 54 4 ही आएगा और 60 माइनस 60 0 आएगा। यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं आएगी, बस यहाँ पे आपका आएगा 2 और 6 यहाँ डिलीट, ठीक है। तो 6 दो जगह है, देखिए 6 मैक्सिमम है और 6 दो जगह है। 6 हम ये वाला लेंगे, यहाँ पे एलोकेशन करेंगे। यहाँ पे मिनिमम वैल्यू है 54, 54 के डिमांड है 320 और 200 यहाँ पे सप्लाई है, तो 200 मिनिमम है, इसलिए 200 एलोकेट किया हमने। 320 माइनस 200 करेंगे, 120 वैल्यू आएगी और यहाँ डिलीट हो जाएगा। एज यहाँ डिलीट हो गया, इसलिए पर्टिकुलर रो हमारा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वापस से एलोकेशन कीजिए तो 68 माइनस 62 इज इक्वल टू 6, यहाँ पे ये डैश हो जाएगा क्योंकि पर्टिकुलर रो हमारी डिलीट हो चुकी है। यहाँ पे 60 माइनस 60 इज इक्वल टू 0, और वापस से देखें तो यहाँ पे ये पूरा डिलीट हो चुका है। यहाँ पे 60 माइनस 62 करेंगे 2 आएगा, और 60 माइनस 68 करेंगे तो यहाँ वैल्यू आपकी 8 आएगी, ठीक है। अब देखिए तो अब मैक्सिमम कौन सी है वैल्यू, ये 8 मैक्सिमम है, इसलिए इसको हम लेंगे। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो 60 हमारा मिनिमम है, तो यहाँ पे एलोकेशन होगा 120 और 360। मिनिमम कौन सी वैल्यू है 120, तो 120 एलोकेट हो जाएगी, ये 0 हो जाएगा। 360 माइनस 120 करेंगे, ये वैल्यू आपकी आएगी 240, ठीक है। तो एज यहाँ पे 0 हुआ है, इसलिए पर्टिकुलर कॉलम डिलीट हो जाएगा। अब हमारे पास 60 और 62 बचता है, जिसमें से मिनिमम कौन सा है 60 है, तो 60 में पहले एलोकेशन कीजिए। 240 और 360 मिनिमम क्या है 240, तो 240 यहाँ एलोकेट हो जाएगा। 360 माइनस 240 इज इक्वल टू 120 और 240 माइनस 240 इज इक्वल टू 0, ठीक है। अब हमारे पास क्या बचता है, एज यहाँ 0 इसलिए इस पर्टिकुलर रो को डिलीट करेंगे जहाँ पे सब कुछ पहले से ही डिलीटेड है, ठीक है। अब 120 और 120 यहाँ के लिए बचता है, तो यहाँ पे आपका 120 आ जाएगा और ये दोनों जगह से डिलीट हो जाएगा और ये वाला कॉलम सेल आपका डिलीट हो जाएगा। आई होप ये समझ आया हो आपको। अब इससे आपका क्या निकला, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकला। तो ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या आएगी वो आप निकाल लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये आगे सॉल्व करने के लिए अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये चीज़ें आप निकाल सकते हैं। हम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे निकालते हैं, 280 इंटू 56 प्लस 120 इंटू 62 प्लस 200 इंटू 54 प्लस 100 इंटू 0 प्लस 200 इंटू 58 प्लस 240 इंटू 52 प्लस 240 इंटू 60 प्लस 120 इंटू 60। ये आपको करना है, आपको पता चल जाएगा कि आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ये सॉल्व करने से कितना आ रहा है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इसके आगे हम क्या करते हैं, एलोकेटेड सेल्स की से क्या निकालते हैं, u और v की वैल्यू निकालते हैं। तो अब हम वही करेंगे, u और v की वैल्यू निकालेंगे एलोकेटेड सेल्स से। तो F1 W2 हमारा एलोकेटेड है, देखिए F1 W2 एलोकेटेड है। तो यहाँ पे आपके C12 आ रहा है, तो C12 की वैल्यू क्या है 56, तो ये 56 हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, 56 लिखा। C12 की वैल्यू हमारी 56 आई। U1 हमको क्या लेना था, हमेशा 0, लेकिन इस केस में हम थोड़ा सा चेंज करेंगे क्योंकि हमको U मेथड को आगे देखना है कि उसमें क्या होता है। इसलिए हम क्या करेंगे, U2 को हमने मान लिया कि ये क्या है हमारा 0, ये हमने माना है, ठीक है, ये हमने मान लिया कि U2 हमारा 0 है, ठीक है। तब क्या होगा, U1 की वैल्यू अभी हमको नहीं पता है, तो U2 से हम स्टार्ट करते हैं जहाँ पे U2 है। C21 की वैल्यू क्या है 58, U2 की वैल्यू 0 है, V1 की वैल्यू क्या होगी, V1 की वैल्यू हो जाएगी 58। नेक्स्ट देखिए C25 की वैल्यू 54 है, U2 की वैल्यू 0 है, V5 की वैल्यू क्या हो जाएगी, V5 इज इक्वल टू 54। C26 है 0, U2 है 0, V6 की वैल्यू क्या हो जाएगी, V6 इज इक्वल टू 0,
ठीक है। तो हमको किसी इसकी वैल्यू पता चल गई V1, V5, V6। तो V5 है यहाँ पे, तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं पहले। C35 की वैल्यू है 60, U3 की वैल्यू नहीं पता, V5 की वैल्यू पता है हमको 54, तो 54 हमने यहाँ रखा। तो U3 की वैल्यू क्या आएगी, 54 को अगर आप यहाँ लेके जाएंगे तो 60 माइनस 54 इज इक्वल टू 6, ठीक है। नेक्स्ट U3 यहाँ भी यूटिलाइज हो रहा है, तो यहाँ सबकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। 60 आया यहाँ पे, U3 की वैल्यू आपको 6 दी हुई है, V4 की वैल्यू आपको निकालनी है। तो V4 की वैल्यू कैसे निकलेगी, 6 को इधर लेके जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो 60 माइनस 6 इज इक्वल टू 54। नेक्स्ट C33, जहाँ पे U3 की वैल्यू आपको पता है, तो C33 52 है, U3 की वैल्यू 6 है, V3 की वैल्यू आपको नहीं पता, V3 की वैल्यू आपकी यहाँ निकल जाएगी। तो 52 माइनस 6 करेंगे तो यहाँ पे आपकी V3 की वैल्यू आएगी 48, ठीक है, सॉरी 46 आपकी यहाँ वैल्यू हो गई। इसके बाद हमको V3, V4 पता चल गया है, तो V4 की वैल्यू अभी हम यहाँ रखेंगे, ठीक है। C14 इज इक्वल टू 62 दिया हुआ है आपको, U1 हमको नहीं पता, V4 पता है जो कि 54 है, तो V4 की हमने यहाँ वैल्यू रखी। तो U1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 62 माइनस 54 इज इक्वल टू U1 इज इक्वल टू 8, ठीक है। अब U1 पता चल गया है, तो U1 की वैल्यू हमने यहाँ रख दिया। V2 की वैल्यू पता चल जाएगी, V2 इज इक्वल टू 56 माइनस 8, 56 माइनस 8 इज इक्वल टू 48, ठीक है। आई होप ये क्लियर हुआ हो। हमने वैल्यूज निकाली, अब ये वैल्यूज को हमको क्या करना है, यहाँ पे लिख लेना है। U2 हमने 0 मान लिया, U1 की वैल्यू हमारी आई है 8, U3 की वैल्यू आई है 6, V1 की वैल्यू आई है 58, V2 की वैल्यू आई है 48, V3 की वैल्यू आई है 46, V4 की वैल्यू आई है 54, V5 की वैल्यू आई है 54 और V6 की वैल्यू आई है 0, ठीक है। इसी के साथ हमारा ये U1 और V1 कंप्लीट होता है। अब क्या करेंगे, हम अनएलोकेटेड सेल्स की वैल्यू देखेंगे, तभी हमको पता चलेगा कि ये क्वेश्चन को आगे सॉल्व करना है कि नहीं, ठीक है। तो अनएलोकेटेड सेल्स की वैल्यू अब हम निकालेंगे। यहाँ पे कैसे निकलेगी ये वैल्यू, C11 दिया हुआ है आपको 74, माइनस U1 की वैल्यू क्या है, U1 हमने निकाल लिया है 8 आया है, V1 की वैल्यू है 58, इसकी वैल्यू आएगी आपकी 10। नेक्स्ट हमारे पास C13 है जो कि 54 है, U1 की वैल्यू हमको पता है 8, V3 की वैल्यू है 46 इज इक्वल टू 0। नेक्स्ट C15 68 माइनस U1 8, V5 इज इक्वल टू 54 इज इक्वल टू 6, C16 इज इक्वल टू 0, यहाँ पे आएगा 8, यहाँ पे आएगा 0 इज इक्वल टू माइनस 8, C22 64 माइनस U2 है हमारे पास 0, C23 है 62, U2 0 और 58 और U2 0। अब हमारे पास V2, V3 और V4 है 48, 46 और 54, इसकी वैल्यू आएगी 16 और 2। नेक्स्ट C31 66 दिया है, C32 70 दिया है, C36 0 दिया है। U3 की वैल्यू आपको दी हुई है 6 प्लस V1 की वैल्यू हमको दी हुई है 58, V2 48, V6 0। इनकी वैल्यूज निकाल लीजिए, ये वैल्यू आएगी 2, 16 और -6। अब देखिए हमने क्या बोला था, अगर अनएलोकेटेड सेल्स की सारी वैल्यूज पॉजिटिव आए या 0 आए तो उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, वो कंप्लीट हो गया आपका आंसर, वहीं पे आपका ऑप्टिमाइजेशन अचीव हो गया है। लेकिन अगर इसमें देखें तो इसमें दो जगह है जहाँ पे आपका वैल्यू माइनस में आ रहा है, दैट इज ये -8 और ये -6, ठीक है। तो हमारे पास ये जो अनएलोकेटेड सेल्स की वैल्यू है वो माइनस में भी आ रही है, इसलिए अभी हमारा एलोकेशन पूरी तरीके से ऑप्टिमम नहीं है। अब हमको इसको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आगे सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दो मिनिमम वैल्यूज आपको दी हुई है, एक है -8 और एक -6। अब देखिए इसी चीज़ को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले हमको यहाँ पे क्या करना है, पहले उन सब चीज़ों को लिख लेते हैं जहाँ जहाँ पे एलोकेशन हुआ है। कहाँ कहाँ पे एलोकेशन हुआ है, यहाँ पे हुआ है 280 का, यहाँ पे हुआ है 120 का, इसके बाद आपका F2 W1 में हुआ है 200, नेक्स्ट आपका 54 वाली वैल्यू में हुआ है 200, यहाँ पे हुआ है 100।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे हुआ है 240, यहाँ हुआ है 240 और लास्ट में आपका यहाँ हुआ है 120। ठीक है, तो एज ये आपका क्या है हमको क्या बोलना चाहिए, अभी अनसेटिस्फाइड है, ऑप्टिमम अभी ऑप्टिमम हमको आंसर अभी अचीव नहीं हुआ है। ठीक है, तो अब आपको क्या करना रहता है, आपको चेक करना रहता है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में सबसे ज़्यादा मिनिमम वैल्यू क्या आई। सबसे ज़्यादा मिनिमम वैल्यू क्या है, -8 और -6 हमारी माइनस में आई है, तो माइनस में कौन सी वैल्यू है, -8 हमारी सबसे ज़्यादा मिनिमम वैल्यू है। ये कहाँ पे आ रही है, F1W6 में आ रही है, F1W6। देखिए F1 डमी को हमने W6 बोला है, तो F1W6 ये वाला पॉइंट है। तो आपको क्या करना है, इस पॉइंट से, इसको ध्यान से समझिएगा, इस पॉइंट से आपको अब जहाँ जहाँ पे आपने क्या किया है, सेल्स को एलोकेट किया है, वहाँ से जाके पूरा एक सर्कल टाइप से बनाना है, जहाँ पे आपको वापस यही वैल्यू में आना है। ठीक है, तो जहाँ से आप स्टार्ट करते हैं उस वैल्यू का आप प्लस देते हैं, साइन वहाँ पे प्लस लिखते हैं, फिर इसके बाद आप आगे जाते हैं और आगे आपको सिर्फ एलोकेटेड सेल्स में रुकना है। ठीक है, तो इसके बाद हमारा हम यहाँ इधर तो जा नहीं सकते, इधर कोई भी वैल्यू नहीं है हमारे पास, हम किधर जा सकते हैं, इधर जा सकते हैं, जहाँ पे ये वाला एलोकेटेड सेल्स आए तो यहाँ आपको रुकना है। ठीक है, यहाँ पे वैल्यू प्लस डालें, दूसरा जो नेक्स्ट साइन आएगा वो माइनस आएगा। इसके बाद आगे जाने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमको इसको पूरा कंप्लीट करना है। ठीक है, तो आगे जाओगे आप, फिर उसके बाद इसके आगे तो नहीं जा सकते, इसके आगे आपको ऐसे मुड़ भी नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पे आपका कोई भी पॉइंट नहीं है, बस यहाँ पे आपके पास मुड़ने का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप नीचे मुड़ जाइए। ठीक है, यहाँ पे हम डालेंगे प्लस का साइन, क्योंकि हमने इससे पहले माइनस डाला था। ठीक है, यहाँ आने के बाद आपके पास दो जगह, एक तो इधर जाइए, एक तो इधर जाइए। इधर जाएंगे तो आपका ये पूरा मीन्स सर्कल पूरा ये आपको यहाँ पे बंद करना है। ठीक है, एट लास्ट यहाँ पे ये बंद होना चाहिए, तो उसके लिए आप अगर इधर चले गए तो इधर जाने के बाद आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचेगा, क्योंकि आप इससे भी कनेक्ट नहीं हो पाएंगे, इससे भी कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो इसके बाद हमारे पास क्या ऑप्शन बचता है, हम यहाँ आ जाएँ। यहाँ आने के बाद देखिए इसी कॉलम में हमारे पास एक और ऑप्शन है कि हम यहाँ ऊपर आ जाएं, तो यहाँ पे आप माइनस डालेंगे, यहाँ पे आ गए हम, यहाँ पे हम प्लस डालेंगे। ये भी एलोकेटेड सेल है, सिर्फ एलोकेटेड सेल्स में आप ऐसे मूव हो सकते हैं। फिर हम यहाँ पे आए जहाँ पे हमने माइनस डाला, और इसके बाद आपको इससे अटैच ही होना है एट लास्ट, तो हम यहाँ पे इसको अटैच कर देते हैं, जो कि प्लस का साइन है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कंप्लीट। क्या किया हमने, यहाँ से स्टार्ट किया, जो वाला सेल में हमारी वैल्यू मिनिमम आ रही थी। ठीक है, F1W6 था, F1W6 से हमने स्टार्ट किया, यहाँ पे हमने प्लस का साइन डाला, जहाँ से आप स्टार्ट करेंगे वहाँ प्लस का साइन डालेंगे, और ये ध्यान रखिएगा जहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हैं वो अनएलोकेटेड सेल है, और बाकी सारे जो भी सेल्स में आप जा रहे हैं वो सारे एलोकेटेड सेल्स हैं। फिर उसके बाद हम इस एलोकेटेड सेल्स में गए जहाँ पे माइनस साइन डाला, फिर उसके बाद ये वाले में गए जहाँ प्लस का साइन आया, यहाँ माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस। ठीक है, ये सब डालने के बाद अब आपको क्या करना रहता है वो ध्यान से समझिए। हमने क्या किया, प्लस माइनस का साइन डाला, वो आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब आपको इन सब में आपको मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पे जो एलोकेशंस दिए हुए हैं उन पे मिनिमम, तो 120 जहाँ जहाँ पे आपने लाइंस बनाया है। ठीक है, तो 120, 240, 120, 200, 100, इनमें मिनिमम कौन सा है, 100 मिनिमम है। ठीक है, और 100 के पास कौन सा साइन है, 100 के पास माइनस का साइन है। ठीक है, तो 100 जहाँ पे 100 है ना, अब 100 को जहाँ जहाँ पे जो जो लिखा है वहाँ पे वैसा वैसा करना है। जैसे यहाँ पे लिखा है प्लस, तो 100 को यहाँ पे प्लस किया जाएगा, तो यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं है, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, 100। यहाँ पे लिखा है 120 लेकिन साइन है माइनस का, तो आपको यहाँ से 100 को माइनस करना है, तो 120 माइनस 100 करेंगे तो यहाँ वैल्यू आएगी 20। यहाँ पे है प्लस का साइन, यहाँ लिखा है 240, तो 240 में आप 100 को प्लस करेंगे। यहाँ पे है 120, साइन है माइनस का, तो यहाँ पे आप 120 माइनस 100 करेंगे तो यहाँ वैल्यू आएगी आपकी 20। यहाँ पे प्लस का साइन है तो 200 प्लस 100 करेंगे तो वैल्यू आएगी 300, और यहाँ पे माइनस का साइन है इसलिए 100 माइनस 100 हो जाएगा, जो कि वैल्यू हो जाएगी 0। ठीक है, तो इसी चीज़ को अब हम लिखने वाले हैं। पहले तो जो जो एलोकेशंस में कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है उनको मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ। ठीक है, तो आपको एक नया टेबल बनाना पड़ेगा जहाँ पे जो जो एलोकेशंस में कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं पहले उनको आप लिख लीजिए, फिर जिनमें चेंजेस हुए हैं उनको लिखिए। तो यहाँ पे प्लस का साइन है, तो ये वाला जो 100 जो कि मिनिमम वैल्यू है वो यहाँ जाके क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगी। तो अब यहाँ पे आप लिखेंगे 100। नेक्स्ट यहाँ पे 100 है तो 100 माइनस 100 क्या हो जाएगा, 0। तो
तो यहाँ पे कोई भी एलोकेशन नहीं आएगा, जीरो लिखने का कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे आप लिखें या ना लिखें, जीरो लिखें नहीं लिखें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ 100 आया। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ 120 है, 120 के पास कौन सा साइन है, माइनस का साइन। तो 120 में क्या करेंगे आप, माइनस करेंगे 100, तो वैल्यू क्या आएगी 20। नेक्स्ट यहाँ पे है 240, 240 में क्या साइन है, प्लस का साइन है, तो आप 100 को क्या करेंगे प्लस, तो वैल्यू क्या आएगी 340। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ चेंज कर लीजिएगा, ये 50 लिखा गया, ये वैल्यू 60 है, ठीक है, ये 60 है, देख लीजिए 60 है, जिसको मैंने यहाँ पे धोखे से 50 लिख दिया था, तो उसको आप 60 कर लीजिए। 340 है, ठीक है। अब इसके बाद 120, 120 में यहाँ पे माइनस का साइन है, तो 120 माइनस 100 इज इक्वल टू 20। यहाँ पे 200 है, 200 में प्लस का साइन है, तो 200 प्लस 100 इज इक्वल टू 300। अब वैल्यूज चेंज हो गई हैं, ठीक है, हमने वैल्यूज का पूरा एलोकेशन कर दिया, इसके बाद वैल्यूज चेंज हो गई हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको वापस से v और u की वैल्यूज निकालनी पड़ेगी, वापस से सेम एलोकेशन करना पड़ेगा जैसे आप एलोकेटेड सेल्स का करते हैं, वापस से आपको अनएलोकेटेड सेल्स का भी एलोकेशन करना पड़ेगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं तो इस क्वेश्चन में हमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने इसी क्वेश्चन का एक और अल्टरनेटिव देखा था, आपको याद होगा, जिसमें सेम एलोकेशंस हुई हैं। देखिए हमको ये सब सॉल्व करने के बिना ही उसमें सेम एलोकेशंस हुई हैं। यहाँ पे देखिए 280 20 100, 280 20 100, नेक्स्ट 200 300, 200 300, 240 340 20, 240 340 20, सेम एलोकेशंस है, ठीक है। इसलिए आपकी v की वैल्यू और u की वैल्यू, और बाकी क्वेश्चन तो पूरा ही सेम है क्योंकि वही क्वेश्चन को हमने वापस से सॉल्व किया है, तो u और v की वैल्यू आपकी ये सेम आएगी, और ये सेम आने के कारण आपके एलोकेटेड सेल्स का आंसर सेम आएगा, जो कि हमने कब सॉल्व किया था, फर्स्ट अल्टरनेटिव जो सॉल्व किया था, जो हमारी 30 सेकेंड वीडियो थी जिसमें हमने जैसा सॉल्व किया था, वो अल्टरनेटिव से जो आंसर्स आएंगे वो आंसर को अब आप यूटिलाइज करेंगे। तो u की वैल्यू हमने u1 को 0 माना था, फिर u2 की वैल्यू -8, u3 की वैल्यू -2, v1 66, v2 56, v3 54, v4 62 और v5 62 और v6 0। इस क्वेश्चन को जो मैं अभी इस लेक्चर में बता रही हूँ, उससे पहले आप 30 सेकेंड लेक्चर को देख लीजिएगा ताकि आपको ये चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो एलोकेटेड सेल्स का वैसे ही निकलेगा, अनएलोकेटेड सेल्स का भी आंसर आपका सेम ही आएगा, क्योंकि क्वेश्चन में पूरी चीज़ें सेम हो गई, अनएलोकेटेड सेल्स का भी आंसर सेम आएगा, और इसके सेम आने से आपको ये पता चलेगा कि अब आपका आंसर ऑप्टिमम हो गया है। और अब आप ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट एट लास्ट निकालेंगे ना यहाँ पे भी, तो यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आएगा वो सेम दैट ऑफ 32 में जब हमने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व किया था, तब फर्स्ट अल्टरनेटिव सॉल्व किया था इसी क्वेश्चन का, तब जो आंसर आया था दैट इज 78,800, वही आंसर आएगा। और ये आपका ऑप्टिमम होगा और मिनिमम होगा, ऑप्टिमम एंड मिनिमम। और देखिए अगर आप चाहें तो यहाँ पे भी जो कि सेकेंड अल्टरनेटिव हमने सॉल्व किया, वहाँ पे भी आप एक बार और इसका अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकालेंगे तो आपको पता चलेगा कि 78,800 हमारा ऑप्टिमम है, उससे ये ज़्यादा ही आएगा, उससे इनका आप कॉस्ट निकालेंगे। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे निकलेगा वो 280 इंटू 56, 120 इंटू 62, इन सबको प्लस करना है, ठीक है। 200 इंटू 58 प्लस 200 इंटू 54, 100 इंटू 0 प्लस 240 इंटू 52 प्लस 240 इंटू 60 प्लस 120 इंटू 60। ये करने से आपका आंसर इस 78,800 से ज़्यादा ही आएगा। इसीलिए हमने इसको ऑप्टिमम करने के लिए सबसे पहले आपने क्या किया, एलोकेटेड सेल्स की वैल्यू निकाली, जिससे u और v की वैल्यू आपको पता चल गई। उससे आपने अनएलोकेटेड सेल्स की वैल्यू निकाल ली, जिससे आपको पता चला कि दो हमारे पास ऐसे वैल्यूज हैं जो कि नेगेटिव आ रहे हैं। तो नेगेटिव में आपको क्या चेक करना है, नेगेटिव में कौन सा सबसे ज़्यादा मिनिमम है, तो -8 सबसे मिनिमम आ रहा है, ठीक है। तो नेगेटिव में जितनी बड़ी वैल्यू होती है वो सबसे ज़्यादा मिनिमम कहलाती है, ठीक है। तो -8 मिनिमम है, जो कि कहाँ आ रहा है, F1W6 में। तो हम कहाँ गए, F1W6 में गए, F1W6 में। वहाँ पे हमने एलोकेशन करना स्टार्ट किया। तो यहाँ पे जहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हैं वहाँ पे आप प्लस का साइन डालेंगे, उसके बाद आप आगे बढ़ते जाएंगे, सिर्फ एलोकेटेड सेल्स में ही जाएंगे। तो ये एलोकेटेड सेल है, हम वहाँ गए, यहाँ प्लस का साइन डला था इसलिए यहाँ माइनस का साइन आएगा। फिर आप नेक्स्ट में जाएंगे तो यहाँ प्लस का साइन आएगा, फिर नेक्स्ट में जाएंगे माइनस का साइन, फिर नेक्स्ट में जाएंगे प्लस का साइन, फिर नेक्स्ट में जाएंगे माइनस का साइन। फिर उसके बाद ये पूरा एलोकेशन के बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। जब इसी पॉइंट जहाँ से आपने स्टार्ट किया था वहीं आप वापस पहुँच जाएंगे, तो फिर आपको चेक करना है कि इन सब में जो एलोकेशंस लिखे हुए हैं उन सब में मिनिमम कौन सा है, और कौन से एलोकेशन देखना है जहाँ पे आप लाइन्स लेके गए हैं।
ठीक है। तो कौन कौन से 120, 200, 100, 240, 120, इन सब में मिनिमम क्या था 100 था। तो 100 को हर एक वैल्यू से, हर एक एलोकेशन से आपको क्या करना है, जैसा जैसा वहाँ लिखा है वैसा वैसा करना है। जैसे 100 है, यहाँ प्लस का साइन है तो यहाँ 100 आ जाएगा, 100 प्लस यहाँ पे कुछ भी वैल्यू नहीं है इसलिए 100 लिखा जाएगा। 100 है, 120 यहाँ पे माइनस का साइन है तो 120 माइनस 100 करेंगे। यहाँ पे 240 है, यहाँ पे प्लस का साइन है तो 240 प्लस 100 करेंगे। यहाँ 120 है, 120 माइनस का साइन है, माइनस का साइन है इसलिए 120 माइनस 100 करेंगे। 200 है, यहाँ प्लस का साइन है तो 200 प्लस 100 करेंगे। इनसे जो वैल्यू आई हमने उसको यहाँ लिखा, तो पता चला कि जो हमने पहला अल्टरनेटिव सॉल्व किया था वहीं हम पहुँच चुके हैं और उससे आपका आंसर ये आ रहा है। ठीक है, उससे u और v की वैल्यू सेम आएगी जैसे पहले आ रही थी, उससे एलोकेटेड सेल्स की वैल्यू सेम आएगी, अनएलोकेटेड सेल्स की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी सेम आएगी जैसे पहले अल्टरनेटिव में आ रही थी। फर्स्ट अल्टरनेटिव हमने इससे पहले वाले लेक्चर में सॉल्व किया था, तो उसको देखना उसको ज़रूर देखिएगा, तभी इस लेक्चर को देखिएगा तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, इसी के साथ हमारा ट्रांसपोर्टेशन मॉडल पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। हमने यूवी मेथड को आज इन डिटेल देख लिया। ऐसा क्वेश्चन एक और आपके बुक में दिया हुआ है, वो क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कीजिएगा, आपको अच्छे से क्लियर होगा चीज़ों को करना कैसे है। ठीक है, आज की क्लास हम यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस दैट बेल आइकन to get more updates. So that's it. See you all in the next video.